चलिए आज हम बनाते हैं एक ऐसा काढ़ा जो आपके पुराने से पुराना जमा हुआ बलगम निकाल के बाहर फेंक देगा और आपके गले की खराशें, खांसी और जितने भी आपके ठसे लगते हैं गले में उन सब से राहत देगा। तो ये बहुत इजी तरीके से घर की रखी हुई सामग्री से हम बनाएंगे और ऐसी सामग्री होंगी सारी जो कि आप अपने आप देख के समझ जाएंगे कि हाँ कितने बेनिफिट है सारी सामग्री के। इसको बनाना ही बहुत आसान है और बना के इसको आप 8 से 10 दिन तक यूज कर सकते हैं। तो ये बच्चों से लेकर के बड़ों तक हर किसी के लिए फ़ायदेमंद है। तो चलिए इस काढ़े को हम बना के दिखाते हैं कि हमने किस प्रकार से इस काढ़े को बनाया है। तो हम बता रहे हैं आपको सामग्री हमें क्या क्या चाहिए इसके लिए। तो हमने लिए तेज पत्ते, तो 6 तेज पत्ते लेंगे हम और इसको हम तोड़ लेंगे ऐसे टुकड़ों में, ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरह से हम तोड़ करके इसको रख लेते हैं। देखिए हमने तेज पत्ते को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। हम लेंगे 2 इंच अदरक का टुकड़ा, या तो हम इसे कद्दूकस कर लेंगे या इसको हम कूट लेंगे। तो और 1 इंच लिया है हमने दालचीनी और हमने लिए 6 लौंग और हमने मेरे पास काली मिर्च का दरदरा पिसा हुआ पाउडर है, कुटी हुई काली मिर्च है। तो कुटी हुई काली मिर्च 6 से 7 हमने लिए और 6 लौंग और 1 इंच दालचीनी, इन दोनों को हम लोग इसी प्रकार से कूट लेते हैं। अब हम एक पैन में लेंगे पानी, तो या तो हम आधा लीटर नाप के पानी ले लेते हैं, नहीं तो हम 2 गिलास पानी ले लेंगे। तो हमने 2 गिलास नाप के पानी ले लिया है। डाल देंगे हम तेज पत्ते पहले और सारी सामग्री हमने कूट ली है, लौंग, काली मिर्च और दालचीनी, अदरक भी हमने कूट लिया। इसमें डाल देंगे हम आधी चम्मच सेंधा नमक। अब इसको हम उबलने देंगे। इसको हमें तब तक उबालना है जब तक पानी आधा नहीं हो जाता है। फिर डाल देंगे 1 छोटी चम्मच हल्दी, बस इसको इसी प्रकार से उबालते रहेंगे हम। इसमें हमने जो जो सामग्री डाली है उसके क्या क्या बेनिफिट होते हैं वो आप गूगल पे देख सकते हैं। सबके कुछ ना कुछ बेनिफिट है जो कि आपका जमा हुआ बलगम पुराने से पुराना और कफ को और गले की खराश सबको दूर कर देगा। काफ़ी उबल चुका है। अब डाल देंगे इसमें हम गुड़, करीब 2 बड़ी चम्मच। देखिए बिल्कुल आधा हो गया है उबल करके। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको हम ठंडा करके छान लेंगे। अब इसको छान लेते हैं। अब आप इसको ऐसे ही जार में या किसी बोतल में भर करके रख दीजिए, ढक्कन लगा के। इसका आपको कैसे यूज़ करना है, इसको 1 चम्मच लीजिए और 1 चम्मच इसमें से जितना हम सिरप पीते हैं हमें इतना ही पीना है, दिन में 3 से 4 बार। और अगर आपको जोड़ों के दर्द की शिकायत नहीं हो तो इसमें आप नींबू का रस भी मिला लीजिएगा। तो उसको आप 1 चम्मच लीजिए और उसमें नींबू का रस भी इसमें साथ में मिला के रख लीजिए और 1 चम्मच दिन में 3 से 4 बार 1 चम्मच आप सिरप की तरह से पी लीजिए। उसके बाद आपको पानी नहीं पीना है बिल्कुल भी, इतना ध्यान रखिएगा। पानी नहीं पीना है बिल्कुल भी इसको आधे घंटे तक, इसको पीने के बाद में। तो आपके जमा हुआ बलगम, गले की खराशें, खांसी सब में बहुत ज़्यादा लाभकारी होगा। आपके जो भी सामग्री पड़ी है उसको आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं। सबके कुछ ना कुछ बेनिफिट आपको अवश्य मिलेंगे। तो इस काढ़े को बनाइए आप और ढक करके इसको आप ढक्कन लगा के रखिए। तो ये काढ़ा आपके 8 से 10 दिन आराम से चल जाएगा। ख़राब तो ये बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि इसमें ऐसी सामग्री पड़ी हो और हमने इसको इतने अच्छे से उबाला है, ये ख़राब होने वाला बिल्कुल भी नहीं है। तो इसको आप आराम से बनाइए और हर किसी को पिलाइए। इसको आप बच्चे से लेकर के बड़ों तक कोई भी इसको पी सकता है। तो सभी को ये फ़ायदा करेगा। तो ये बनाइए इसको।